गुड इवनिंग एवरी वन. ऑन बिहाफ ऑफ राजलक्ष्मी सोल्यूशंस प्राइवेट लिमिटेड, आई कुड लाइक टू वेलकम ऑल द अटेंडीज प्रेजेंट ऑनलाइन. आई एम रुखसार. टुडे सेशन इज गोइंग टू बी अबाउट रिलीज 5.0. सो बिफोर मूविंग अहेड टू द टॉपिक, लेट्स टेक एन इंट्रोडक्शन ऑफ राजलक्ष्मी. RSPL is it into a various segments to serve its customers like sales, service, solutions, implementations and development. We are parents to multiple OEM like Five Stars Tally Certified Partners, Gold Partners for Bitrix 24, Channel Partners for Great HR, Channel Partners for SAP B1. I am conducting today's sessions PPT by Payal and live demo by Sonali. Ms. Payal, are you available? Yes, sir. Please go ahead. Okay. My screen is visible? Yes, it is. Okay. Hello everyone, myself Payal Mistry. I am representing of Rajlakshmi Solutions on behalf of the RSPL. We are a Rajlakshmi family. So welcome to all of you. So today's topic is Tally Prime 5.0. Next point, connected GST experience. Transform your customers' GST upload and filling experience with powerful integrations and automations capabilities. Upload GSTR 1 and GSTR 3B data, file GSTR 1 and auto reconcile GSTR 2A and 2B all without visiting the GST portals. But in error, dedications and correction prioritize filing, giving you and your customers convince and accuracy. Tally Prime से GSTR 1 और Tally Prime में Tally Prime का new release आया है 5.0, जिसमें हम लोग Tally Prime से GSTR 1 हम लोग upload कर सकते हैं और portal और हम लोग को वहाँ पे portal पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है. जैसे कि यहाँ पे 2A और 2B भी दिया हुआ है, जो हम लोग reconciliation भी वो Tally में से ही कर सकते हैं. उसके लिए हम लोग directly portal पे जो फाइल फिलिंग करते थे उसकी हम लोग को अभी वहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है, वो सारी चीज हम लोग टैली में से कर सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट, वन क्लिक जीएसटी रिकंसिलेशन. तो विद द सिंगल क्लिक टैली प्राइम ऑटोमेशंस विद अ सिंगल क्लिक टैली प्राइम ऑटोमेटिकली डाउनलोड एंड रिकंसिलेशन GSTR 2A एंड 2B, GSTR 1 एंड GSTR 3B. Get a comprehensive summaries of the reconciled transactions and mismatch. Quickly reconcile multiple returns, GSTINs and periods to save time and boost effective for you and your customers. तो जो हम लोग रिकनसाइलेशन Tally Prime में करते थे वो भी हम यहाँ से ऑटोमेटिकली डाउनलोड कर सकते हैं. वहाँ पे हम लोग को रिकनसाइलेशन के लिए GSTR 2A और 2B और 3B भी हम लोग अभी समरी में से कर सकते हैं. GSTR रिकनसाइलेशन अभी वो Tally Prime से वन क्लिक में हो जाएगा और Tally Prime में से हम लोग एक सिंगल क्लिक से रिकनसाइलेशन कर सकते हैं, इजिली रिटर्न फाइल भी कर सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट, 100% control on ITC risk. So safeguard ITC with real-time risk monitoring and protective management tools. View ITC at risk in the payable reports. Get a pre-computed payment suggestions and keep your ITC status up to the date with dynamic reconciliation inside a reduced pointings risk to tax credit and manage your working capital more effectively. दो Tally Prime में से हम लोग अभी 100% ITC रिस्क का मॉनिटरिंग हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं. Tally Prime में जो हम लोग पेमेंट के लिए सजेशंस करते थे वो डायरेक्टली अभी यहाँ पे डायनामिक उसके थ्रू हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं.
next point, automated ledger creation. Easily create a ledger by fetching party details from the GST portal using just the GSTIN. GSTIN details are retrieved from the portal and populated into the ledger data, saving time and reducing errors. You and your customers can create single or bulk ledger with ease. Additionally, check the party GST filing status to access their compliance help and take appropriate actions. तो जैसे कि आपको यहाँ पे 5.0 में एक बेस्ट डेली अपडेट्स आया हुआ है, वो है जीएसटी लेजर क्रिएशन. मतलब जैसे कि हम लोग को अगर मैन्युअली पार्टी का लेजर क्रिएट करना होता तो वन बाय वन हम लोग मैन्युअली क्रिएट करते थे, लेकिन अभी आप जीएसटी नंबर के थ्रू डायरेक्टली लेजर क्रिएट कर सकते हैं. बल्क में अगर हम लोग वो एक्सेल फाइल में मेंटेन करेंगे जीएसटी नंबर, तो डायरेक्टली हम लोग वो एक्सपोर्ट करके इजीली अगर आपके जो भी जीएसटी नंबर है, जैसे कि 1000 है, 2000 है, जितने भी अगर आपके जीएसटी नंबर है, उससे हम लोग का ऑटो लेजर क्रिएशन हो सकता है. नेक्स्ट पॉइंट, सिंप्लीफाइड टीडीएस 194Q कंप्लायंस. तो फॉर अ बिजनेस विद अ टर्नओवर एक्साइडिंग INR 100 करोड़ फ्रॉम द प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर and payments exceeding 50 lakhs for a goods in the current year, the latest release help you and your customer effectively manage TDS deduction for purchase of goods and ensure regularly compliance. तो जिनके turnover last year 10 crore से ज़्यादा है और उनके current year में 50 lakh का payment हो चुका है, तो वो हम उसे TDS purchase और goods पे customer से start कर सकते हैं. Other enhancement and new capabilities. So strip view, the enhanced report readability. Enjoy the enhanced UI for the easily data viewing and readability. Enable it for exporting, printing and sharing invoice report. So strip view में आप data और reports view करने के लिए easily आप यहाँ से कर सकते हैं, जिससे एक आपको एक मल्टीपल लाइन शो करेगी जिसका आप इजीली डेटा और जो रिपोर्ट है वो आप इजीली देख सकते हैं. नोटिफिकेशन फ्रेम, तो नेवर मिस अ टास्क, गेट टाइमली अलर्ट फ्रॉम क्रिटिकल टास्क लाइक जीएसटी रिटर्न, टीएसएस रिन्यूअल, लाइसेंस मैनेजमेंट एंड प्रोडक्ट अपडेट्स. बिल शॉर्टिंग, तो प्रायोरिटीज पेमेंट ऑटोमेटिकली शॉर्ट एंड ड्यू डेट, ensuring older bills are paid first to avoid late fees and maintain a strong supplies relationship. So payment ki entry ya receipt ki entry karte time jo bills aate hain use hum shorting kar sakte hain, aur due date ke pehle due date ke according ya fir uske bill date ke according hum usko fill kar sakte hain. Thank you for webinar. Sonali ma'am, are you continue? Yeah, thank you. Just 1 minute. My screen is visible? Yes ma'am, it's visible. Yeah, thank you. Hello everyone, myself Sonali. तो आज हमने पीपीटी में देखा है कि टैली 5.0 के रिलीज में हमें क्या क्या फीचर्स एनेबल हुए हैं. तो स्टेप बाय स्टेप हम एक एक फीचर्स को देखेंगे. तो फर्स्ट जो है हमारा जीएसटी रिलेटेड फीचर्स जो दिया है वो हम देखेंगे. फर्स्ट हम अर्थ कंट्रोल के में जाएंगे कंपनी लेवल पे. यहाँ पे फीचर्स में हमें जाना है. जैसे ही हम फीचर्स में जाएंगे तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिया है एनेबल गुड्स एंड सर्विस टैक्स का. जीएसटी को जैसे हम यस करेंगे, अगर आपके जीएसटी रजिस्ट्रेशन अलग अलग लेवल पे यहाँ पे दिए है तो जहाँ पे हमें एप्लीकेबल करना है वो हम रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे. तो फर्स्ट में महाराष्ट्र जो मेरा एक्टिव है वो एक बार एनेबल कर देती हूँ. यहाँ पे देखिए हमें एक ऑप्शन दिया है कनेक्टेड जीएसटी डिटेल्स, यूजर नेम एंड मोड ऑफ फाइलिंग. तो यहाँ पे यूजर नेम जो है, जैसे कि हम ई वे बिल एंड ई इनवॉइस जनरेट करते हैं तो पोर्टल से हमें एक API जनरेट करने के बाद एक यूजर आईडी एंड पासवर्ड जनरेट हो जाता है. उसी तरीके से हमें यहाँ पे अपना जीएसटी का जो यूजर नेम है यहाँ पे मेंशन करना जरूरी है. तो यहाँ पे मैं यूजर नेम डाल देती, फॉर एग्जांपल मेरा ये यूजर नेम है. एंड मोड ऑफ फाइलिंग जो है, तो अपना ईवीसी एंड डीएससी ये दो लेवल पे फाइलिंग होता है. आपके लिए जो एप्लीकेबल रहेगा उस लेवल पे आप ये डिफाइन कर सकते हैं. तो यहाँ पे मैं ईवीसी लेती हूँ,
देन इसको सेव कर देती हूँ। जैसे ही मैं सेव करूंगी तो यहाँ पे मेरा जो है यूजर एक्सेस हो जाएगा। सेकेंड, हमें डेटा के सॉरी एक्सचेंज ऑप्शन में एक ऑप्शन दिया है ये जीएसटी रिलेटेड, तो फर्स्ट हम देखेंगे जीएसटी लॉगिन एंड लॉग आउट का। यहाँ पे जो है आपको एक विंडो स्क्रीन शो करेंगे लिस्ट ऑफ जीएसटी सेशन की। जो भी मैं जीएसटी है एक्टिव अगर करूंगी तो वो मुझे एक्टिव सेशन में मिलेगा, और जो इनएक्टिव है वो मुझे इनएक्टिव सेशन में मिलेगा। तो फर्स्ट मैं आपको ये बता देती हूँ महाराष्ट्र का। तो यहाँ पे देखिए, इसको मैं एक्टिव करने के लिए अगर एंटर कर देती हूँ तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर पे जो मेरा मोबाइल नंबर रजिस्टर रहेगा वहाँ पे मुझे एक ओटीपी मिल जाएगा। जैसे मैं इसको सेंड करूँगी, सेंड करने के बाद यहाँ पे मुझे ओटीपी के लिए पूछेगा। यहाँ पे जो है एक्सेस मुझे नहीं है तो ये मैं आपको बता नहीं सकती। तो यहाँ पे जैसे आप जीएसटी नंबर के अगेंस्ट जो मोबाइल नंबर रजिस्टर रहेगा सेंड ओटीपी करेंगे, तो ओटीपी डालने के बाद वहाँ पे आपका एक एपीआई के लिए पूछेगा, वहाँ पे अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड के लिए एक्सेस मिल जाएगा। तो इसी तरीके से अपना ये जीएसटी यहाँ पे लॉग इन रहेगा। अपना ईवे बिल एंड ई इनवॉइस जब हम बनाते हैं तो अपना 6 आवर के लिए, मतलब जब तक अपना टैली ओपन है तब तक अपना वो यूजर आईडी एंड पासवर्ड यहाँ पे एक्सेस रहता है। सेकेंड डे हम अगर फिर से टैली ओपन करेंगे तो हमें फिर से ये यूजर एक्सेस वहाँ पे पूछेगा, ठीक है। सेकेंड हमें एक ऑप्शन दिया है यहाँ पे अपलोड जीएसटी रिटर्न का। अपलोड जीएसटी रिटर्न के ऑप्शन में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे हमें GSTR 1 एंड GSTR 3 भी शो करता है। GSTR 1 हम रिटर्न जो है अगर अपलोड करना है तो यहाँ पे हमें ये स्क्रीन शो करेंगी, जो कि हमें 2 लेवल पे हम यहाँ पे देख सकते हैं। Alt+F2 करके एक बार प्रेरणा डाल देती हूँ। ये अप्रैल मंथ का है, जैसे मैं यहाँ पे प्रेरणा डाल दूंगी तो मेरा ये जीएसटी रिपोर्ट मिल जाएगा मुझे। पहले कैसा था, पहले हमें जस्ट ओनली एक्सपोर्ट के लिए ऑप्शन पूछता था, सेंड के लिए ऑप्शन नहीं था, बट अभी 5.0 में हमें ये सेंड का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल कर दिया है। जैसे मैं यहाँ पे सेंड करूंगी तो मेरा ये GSTR 1 जो है अपलोड हो जाएगा। डायरेक्टली आप यहाँ पे एक्सचेंज में जाके यहाँ से भी कर सकते हैं अपना अपलोड GST रिटर्न GSTR 1। सेकेंड हमारा वो कॉन्फिग्रेशन हमें मिलेगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, यहाँ पे मैं जाऊँगी स्टैट्यूटरी रिपोर्ट्स में, GST रिपोर्ट्स में GSTR 1। जैसे मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट में जाऊंगी GST रिटर्न्स में, तो यहाँ पे Alt+F2 करके अगर मैं डाल देती हूँ तो मुझे यहाँ से भी वो रिपोर्ट में अपलोड कर सकती हूँ। जैसे मैं सेंड कर दूंगी तो यहाँ पे जो है GSTR 1 डेटा विल बी अपलोडेड टू दी पोर्टल। जैसे यस करूंगी तो मेरा ये अप्रैल मंथ का डेटा है पोर्टल पे अपलोड हो जाएगा। जैसे ही अपलोड होगा उस टाइम पे नेक्स्ट एक अपना ओटीपी के लिए पूछेगा कि जैसे हम सेंड करेंगे अपने मोबाइल नंबर पे अपना जीएसटी ओटीपी जो है वहां पे अपडेट मिल जाएगा। ये हो गया अपना GSTR 1 अपलोडेड। इसी तरीके से अपना जो है GSTR 1 GSTR 3 भी हम डायरेक्टली पोर्टल पे अपलोड कर सकते हैं बाय टैली। और यहाँ पे एक अपना नया ऑप्शन एनेबल हुआ है लास्ट ऑनलाइन जीएसटी एक्टिविटी। जब भी हम अपना जीएसटी एक्टिविटी करेंगे वहां पे अपना ये लास्ट ऑनलाइन कब था वहां अपना स्टेटस यहाँ पे अपडेट मिलेगा। ये अपना होगा GSTR 1 का। सेकेंड हम देखेंगे एक्सचेंज में, फॉर एग्जाम्पल मेरा यहाँ पे कोई भी डेटा, अभी मैंने GSTR 1 का डेटा अपलोड किया था, जैसे अगर मुझे पोर्टल से अपना कोई भी अपना GST का डेटा अगर यहाँ पे लेना है टैली में, अगर रिकनसाइल के लिए यूज करना है, तो डाउनलोड ऑप्शन में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको स्क्रीन शो होंगी GST रजिस्ट्रेशन ऑल रजिस्ट्रेशन। एक्चुअली मेरे यहाँ पे 3 रजिस्ट्रेशन है इसलिए मुझे यहाँ पे ये स्क्रीन आ रही। जो हमारा रजिस्ट्रेशन रहेगा उसको क्लिक करना है, देन रिटर्न टाइप से, रिटर्न टाइप्स में आपको जो चाहिए वो लेवल पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम देखेंगे GSTR 1 का। जैसे हम GSTR 1 का देखेंगे, सेकेंड हमें एक विंडो मिलती है रिटर्न पीरियड की। रिटर्न पीरियड में हमें डालना है 1/4 24 से लेकर
30, 4, 24 तक का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जैसे ही सेव करूंगी तो ये मेरा जो है डेटा GST R1 का मुझे यहाँ पे रिकनसाइल के लिए मिल जाएगा। ये OTP डालने के बाद जो डेटा है अपना डायरेक्टली GST R1 के अगर रिपोर्ट में अपन चेक करते तो रिकनसिलेशन के लिए पूछेगा, वहां पे हमें पता चलेगा कि अपना ऑन पोर्टल एंड ऑन बुक ट्रांजेक्शन करेक्ट है या नहीं। इस तरीके से हम अपना GST R1, GST R2 है, GST R2 भी अपन रिकनसाइल यहाँ पे कर सकते हैं। सेकेंड हमारा यहाँ पे ऑप्शन है फाइल GST R1 का। यहाँ पे 5.0 के रिलीज में ओनली हम GST R1 ही फाइल कर सकते हैं, अदर्स जो ऑप्शन है अभी तक हमें 5.0 में एनेबल नहीं कर दिए है। यहाँ पे हमें एक्सेस मिलेगा जो भी अपना डेटा रहेगा वहाँ पे, अपना जो मंथ का डेटा है वो डेटा हम यहाँ पे GST R1 डायरेक्टली फाइल कर सकते हैं। जैसे हम सेंड करेंगे तो ये डेटा मेरा पोर्टल पे GSTR रिटर्न फाइलिंग के लिए चला जाएगा। जब भी आप ये फाइलिंग करेंगे उसके पहले अपना GST रिटर्न में पूरे ट्रांजेक्शन ये क्लियर होने चाहिए। अगर अनसर्टन ट्रांजेक्शन में अपने कुछ अगर ट्रांजेक्शन आते हैं तो वहाँ पे अपना ये रिटर्न जो है प्रॉपर तरीके से फाइलिंग नहीं होगा, वहाँ पे आपको एरर शो करेगा। यहाँ पे जो दिया है अनसर्टन ट्रांजेक्शन करेक्शन नीडेड, ये अपने जीरो होने चाहिए। ये हो गया अपना GST का पार्ट। यहाँ पे GST लेवल पे अपने को 5.0 में इसी तरीके से ये चेंजेस दिए गए हैं, ठीक है। सेकेंड हम देखेंगे यहाँ पे मल्टी एड्रेस क्रिएशन का। पहले कैसा था, अगर कोई भी लेजर मुझे क्रिएट करना है तो लेजर क्रिएट करते वक्त यहाँ पे मुझे कंपनी का नाम, उसका GST नंबर, उसका एड्रेस, ये पूरा मेंशन करना जरूरी था। बट अभी 5.0 के रिलीज में हमें अल्टेल में एक ऑप्शन दिया है फेचिंग डिटेल्स यूजिंग GST नंबर। अगर यहाँ पे मेरे पास GST नंबर है, फॉर एग्जाम्पल मैं GST नंबर ले लेती हूँ, अगर यहाँ पे मैं ये GST नंबर डाल देती हूँ, इसको अगर एंटर कर देती हूँ तो पोर्टल पे जो नाम से मेरा है, मतलब फॉर एग्जांपल ये पार्टी है, ये पार्टी की पूरी डिटेल्स मुझे यहाँ पे मिल जाएंगी। जैसे ही मैं इसको सेव करूंगी तो ये मेरा जो लेजर है ये लेजर क्रिएट हो जाएगा। ये आप सिंगल लेवल पे भी कर सकते हैं, अगर मल्टीपल लेवल पे करना है तो मल्टीपल लेवल पे भी कर सकते हैं। अगर मल्टी लेजर क्रिएट करने हैं तो हम यहाँ पे जाएंगे चार्ट ऑफ अकाउंट्स में। चार्ट ऑफ अकाउंट्स में जाने के बाद यहाँ पे हम जाएंगे लेजर में। लेजर में जाने के बाद यहाँ पे मल्टी मास्टर में जाना है। मल्टी मास्टर में हमें एक ऑप्शन यहाँ पे दिया है क्रिएट पार्टी यूजिंग GST नंबर। तो आप वन बाय वन भी कर सकते हैं। अगर आपके पास GST नंबर का डेटा इस तरीके से अगर एक्सेल फॉर्मेट में है तो वो एक्सेल फॉर्मेट का डेटा हम डायरेक्टली टैली में इम्पोर्ट कर सकते हैं। इम्पोर्ट में अगर जाएंगे तो यहाँ पे आपको स्पेसिफाई पाथ यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि अपना जो है एक्सेल फाइल जो है कहाँ पे रखिए। इस तरीके से हम मल्टीपल GST नंबर है एक साथ टैली में इंपोर्ट कर सकते हैं। ये अपना GST नंबर का सेकेंड पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया है। ये आप डायरेक्टली यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर यहाँ से नहीं है तो शॉर्टकट कीज अपना गो टू में दिया गया है। गो टूज में अगर आप जाते हैं यहाँ पे क्रिएट पार्टी एंड यूजिंग GST नंबर अगर देते हैं तो यहाँ पे सेम विंडो अपने को मिल जाती है। ये अपना शॉर्टकट कीजिए। इसी तरीके से अगर आप डिस्प्ले स्टैटटरी रिपोर्ट्स में GST में अगर GST यूटिलिटीज में जाते हैं तो यहाँ पे भी आपको ये ऑप्शन एनेबल है। तो तीन लेवल पे अपने को यहाँ पे दिया है, आपको जो ईजी सिस्टम लगता है वहां से आप ये कर सकते हैं। सेकेंड हमको टैली ने एक दिया है ITC रिटर्न का। कोई भी पार्टी को अगर हम सप्लायर्स को कुछ माल देते हैं तो उन्होंने हमारा जो ITC रिटर्न है फिल किया है या नहीं अगर हमें देखना है तो हमें यहाँ पे टैली में रिपोर्ट मिल जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे चेक कर देती हूँ डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स में आउटस्टैंडिंग। सप्लायर्स के लिए मैं यूज करती हूँ पेबल में यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल में ये पार्टी का चेक करके पूरी फाइलिंग का जो भी है। अगर यहाँ पे ITC का जो भी अपना स्टेटस है वो चेक करना है तो आप पेबल में जाने के बाद अगर F12 करते हैं तो F12 में हमें टैली ने एक ये ऑप्शन दिया है शो ITC एट रिस्क एंड बैलेंस शीट। ये ऑप्शन को आप अगर यस कर देंगे तो
अपना आईटीसी का जो भी डिफरेंस है यहाँ पे हमें वो क्लियर तरीके से मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर ये पार्टी का अपना जीएसटी का जो भी स्टेटस है तो यहाँ पे हमें इस तरीके से मिल जाएगा। अमाउंट इन बुक में एंड अमाउंट इन पोर्टल में जो भी हमारा अमाउंट से या कुछ डिफरेंस आता है तो वो हमें यहाँ पे अपडेट्स मिलता है। ये हमारा आईटीसी का जो है, आईटीसी रिस्क में जो हमारा टाइमिंग जाता था, जो पेमेंट के लिए फॉलो करना पड़ता था, यहाँ पे हमें वो पूरा प्रॉपर अपडेट मिल जाता है। सेकेंड, हमें टैली ने एक ऑप्शन दिया है, अगर कोई भी बिलिंग को हमें सॉर्टिंग करना है तो वहाँ पे हमें स्पेस बार बटन यूज करके वो करना पड़ता था, बट अभी टैली ने एक ऑप्शन दिया है। मैं आपको यहाँ पे रिपोर्ट लेवल पे एक बार बता देती, मैं जाती हूँ स्टैटिस्टिक में। जैसे कि मेरा ये सेल्स का रिपोर्ट है, फॉर एग्जांपल सेल्स रिपोर्ट में अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन लेवल पे जाऊंगी तो यहाँ पे एनेबल स्ट्रिप व्यू ये मुझे ऑप्शन दिया है। जैसे ही मैं इसको यस करूंगी, यस करने के बाद मेरा स्ट्रिप व्यू मतलब दिखाई देगा। ये आप हर एक रिपोर्ट लेवल पे कर सकते हैं, प्रिंटिंग लेवल पे कर सकते हैं, मल्टीपल रिपोर्ट में अगर चाहिए तो उस लेवल पे भी कर सकते हैं। अगर फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर एंट्री के लिए चाहिए तो लेवल में भी अगर आप चाहेंगे तो यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगरेशन लेवल ये ऑप्शन मिलेगा। ये ऑप्शन अगर आप यस करेंगे तो एंट्री लेवल के लिए भी अपना स्ट्रिप व्यू आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अगर प्रिंटिंग लेवल पे आपको परमानेंट लेवल पे करना है तो अगर आप प्रिंटिंग के कॉन्फ़िगरेशन में जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है, एनेबल स्ट्रिप व्यू फॉर रिपोर्ट्स। तो ये अपने पूरे रिपोर्ट्स लेवल के लिए एप्लीकेबल हो जाता है। तो इसी तरीके से हमारा अगर सॉर्टिंग करना है बिलिंग लेवल पे तो हम ये ऑप्शन यूज करके उसको एनेबल कर सकते हैं। देन सेकेंड, हमें एक ऑप्शन दिया है टैली ने नोटिफिकेशन का। पहले कैसा था, अगर कुछ अपडेट्स आते थे टैली में, अपना रिन्यूअल रिगार्डिंग रहे या मैनेजमेंट अपना लाइसेंस का कुछ अपडेट रहे या अपना जीएसटी का जो है अपडेट्स यहाँ पे मिल रहा है स्टेटस का, वो अगर चेक करना है तो हम वन क्लिक में यहाँ पे नोटिफिकेशन लेवल पे देख सकते हैं। यहाँ पे हमें पूरा अपडेट्स मिल जाता है, मतलब वन क्लिक में हमें जीएसटी रिलेटेड रहे या अपना रिन्यूअल रिलेटेड रहे या कुछ न्यू रिलीज अपडेट्स आता है उस रिलेटेड रहे, वो हमें पूरा वन क्लिक में यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम टैली के 5.0 का रिलीज यूज करके हमारा जो टाइमिंग है जीएसटी रिपोर्ट फाइलिंग करने में हमें जाता था जीएसटी रिटर्न में, या जीएसटी रिटर्न रिकनसाइल करने के लिए हमें अगेन एंड अगेन जीएसटी पोर्टल लॉगिन करना पड़ता था, वो अभी 5.0 में अपने को ऑप्शन दिया है कि डायरेक्टली हम टैली से उसको अपडेट्स कर पाएंगे। तो यहाँ तक अपना ये आएगा। नेक्स्ट टॉपिक में आगे हम देखेंगे कुछ टीडीएस रिलेटेड। सो थैंक यू सो मच। Thank you, Payal and Sonali, for wonderful session. This session will be uploaded to our YouTube channel, so stay connected to our social media accounts.